अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू घर के चिटखारे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बड़े मज़ेदार से झटपट से चटपटे कबाब। लबनानी कबाब बनेंगे आपके घर में पड़ी हुई बहुत सी बेसिक और मेन चीज़ों के साथ। तो जनाब सबसे पहले हमने आलू ले लिए हैं और उनको बॉईल करके मैश कर लिया है। दूसरी तरफ हमने चिकन लिया है तकरीबन आधा किलो। अब देखते हैं स्पाइसेस में क्या क्या ऐड होगा। लहसुन अदरक का पेस्ट लेंगे हम 1.5 टी स्पून। स्पाइसेस में हम लेंगे नमक 1 टीस्पून, पिसी हुई लाल मिर्चें हाफ टी स्पून, पिसा हुआ सूखा धनिया 1 टेबलस्पून, कुटी लाल मिर्चें हाफ टी स्पून, पिसी काली मिर्चें हाफ टी स्पून, एक चिकन क्यूब, चाट मसाला 1 टेबलस्पून, तंदूरी मसाला 1 टीस्पून, काला जीरा 1 टीस्पून और हल्दी लेंगे चुटकी भर। और एक पैकेट ले लेंगे इंस्टेंट नूडल्स जो कि बॉईल करके हमने रखी है, ब्रेड क्रम्स फॉर फ्राइंग और 3 बॉयल अंडे। सबसे पहले हम पैन लेंगे, पैन में अपना चिकन ऐड करेंगे और चिकन को डालते साथ ही हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी ऐड कर देंगे। साथ हम ऐड करेंगे तकरीबन 1 गिलास पानी और अपने सारे स्पाइसेस को एक ही दफ़ा में इसमें ऐड कर देंगे। चम्मच की मदद से अपने सारे स्पाइसेस को चिकन में मिक्स कर लें ताकि ये अच्छी तरह पक के एक बहुत मज़ेदार सा फ्लेवर इसको दे दें। चिकन को आपने तकरीबन इतना पकाना है कि वो गल जाए और उसका पानी कुछ इस तरह से सूख के आ जाए। और मसाला आपने इसका बिल्कुल वेस्ट नहीं करना क्योंकि इसमें सारे स्पाइसेस एडेड हैं और ये मसाला हम कबाबों में ऐड करेंगे। मसाले को निकाल के एक तरफ रख लीजिए और अब करते हैं असेंबलिंग। सबसे पहले बोल में आलू ले लेने हैं और उसके बाद हमने इसमें बनाया हुआ चिकन जो था उसको श्रेड कर लिया था वो ऐड कर देना है। इंस्टेंट नूडल्स जो कि हमने बॉईल करके रखे थे वो भी ऐड कर लेना है। 3 अंडे जो बॉईल किए थे उनको भी चॉप करके इसमें शामिल कर लेना है और मसाला जो हमने चिकन का बनाया था वो भी सारा कुछ इसमें ऐड कर लेना। और इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद अब हम हरा धनिया और हरी मिर्ची डालेंगे जो कि आपके कबाबों को चार चांद लगा देंगे। अपने हाथों पर पानी या ऑयल लगाकर इस अमेज़े से गोल कबाब बना लें। घर के चटखाने में आने वाली हैं और भी बहुत सी मज़ेदार रेसिपीज़, तो यूट्यूब चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक और कमेंट का बटन भी दबा दीजिएगा। यहाँ पर बन गए हैं मज़ेदार से कबाब जिनको अब हम कोट करके फ्राइंग की तरफ बढ़ेंगे। पहले अंडे में कोट करेंगे और फिर जल्दी से क्रम्स में कोट करके इनको पैन में फ्राई कर लेंगे। शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई बिल्कुल नहीं होंगे। कबाबों को दोनों साइड से 5 से 6 मिनट के लिए गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लें जो आपको एक क्रिस्पी सा जब लुक दे और इनको डिश आउट कर लीजिएगा। तो लें जनाब, कबाब बन के हो गए हैं तैयार, जिसको आपने ज़रूर ट्राई करना है और हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। अगली वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।